नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मेडिको रिव्यू। कैसे आप सब लोग। दोस्तों आज हम रिव्यू करने वाले हैं टस्क्यू DX सिरप के बारे में। टस्क्यू LS और टस्क्यू X, यह तीन सिरप कौन से इंडिकेशन में लेने चाहिए और इस तीनों सिरप में कौन सा डिफरेंस है यह जानेंगे। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा क्योंकि मेडिसिन की अधूरी इन्फॉर्मेशन बहुत घातक होती है। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कफ क्या होता है। जब हमें रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है किसी भी वायरल से, तो वह लंग्स में ब्रोंकाइल में जाके वह वायरस कफ को निर्माण करता है, मतलब म्यूकस, और वहाँ पे इन्फेक्शन करके वह लंग्स म्यूकस सिक्रीशन करता है। तो दोस्तों यह आपके इम्यूनिटी पे डिपेंड करता है कि यह कितने दिन तक इन्फेक्शन रहेगा। मतलब यह 1 वीक से लेके 3 वीक तक रह सकता है और यह इन्फेक्शन फ्लू के कारण भी हो सकता है, जिसमें आपको एंटीबायोटिक और कुछ पेन किलर लेने की ज़रूरत रहती है। तो दोस्तों हम जानेंगे टस्क्यू DX सिरप के बारे में। दोस्तों इसमें कंपोजिशन है डेक्स्ट्रोमेथार्फेन 50 mg, क्लोरफेनिरामाइड मिलेट 2 mg और फिनाइलेप्रिन 5 mg। दोस्तों टस्क्यू DX सिरप में डेक्स्ट्रोमेथार्फेन होने के कारण से यह कफ सुप्रेसेंट का वर्क करता है। जो हमारे लंग्स में कफ होता है उसको निकालने का वर्क करता है। और जो क्लोरफेनिरामाइन है वो एंटीहिस्टामाइन है। जब हमें एलर्जी होती है तो एलर्जी को रिलीज करता है। और जो फेनिलेप्राइन है वह नेजल डिकंजेशन है और इसमें मेंथॉल होने के कारण से यह पेशेंट को क्विक और सूथिंग रिलीफ देता है। तो दोस्तों यह कफ सिरप आपको एलर्जिक सिम्टम दूर करता है, स्नीजिंग, रनी नोज, वाटरी आइज, थ्रोट इरिटेशन, एंड यह आपको टफी नोज में भी लेना चाहिए। तो दोस्तों यह कफ सिरप ब्लू क्रॉस लैबोरेटरीज का आता है, जो कि 100 ml बॉटल में आता है और प्राइस ओनली 80 रुपीज़ है, जो कि बहुत इकोनॉमिकल है। तो दोस्तों इसमें कोडिन नहीं है तो इसका आपको एडिक्शन भी नहीं होगा। यह ड्राई कफ में बहुत ही इफ़ेक्टिव तरह से वर्क करता है। दोस्तों यह DCGI अप्रूव फार्मूला है, जो ड्रग्स कंट्रोलर ऑफ इंडिया उसके थ्रू यह अप्रूव किया गया कफ सिरप है और यह ब्लू क्रॉस लैबोरेटरीज का आता है। तो दोस्तों इसके डोज के बारे में जानते हैं। दोस्तों जब छोटे बच्चे रहते हैं 2 साल से 6 साल तक, उनको यह 2.5 ml देना चाहिए दिन में 3 बार। और जो 6 साल से 12 साल तक बच्चे रहते हैं उनको 5 ml देने चाहिए दिन में 3 बार। और जो एडल्ट है 12 साल से ऊपर उनको 10 ml देना चाहिए दिन में 3 बार। और दोस्तों यह कफ सिरप लेने के बाद इसके ऊपर से कभी वाटर ड्रिंक नहीं करना चाहिए, क्योंकि कफ सिरप यह सिर्फ रेस्पिरेटरी ट्रैक के लिए ही है। जब अपने पेट में जाता है तो यह कोई वर्क नहीं करता है। तो दोस्तों अभी जान गए हम टस्क्यू DX के बारे में और टस्क्यू LS के बारे में जानते हैं। दोस्तों टस्क्यू LS में है लियोसाल्बुटामॉल, एम्ब्रोक्सोल और ग्वाइफिनासिन, जो कि ब्रोंकाइटिस और ब्रोंकाइल अस्थमा में वर्क करता है। दोस्तों यह साल्बुटामॉल से बहुत ही इफ़ेक्टिवली वर्क करता है और यह लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा है। दोस्तों इसमें एम्ब्रोक्सोल होने के कारण से यह म्यूकोलाइट को ठीक करता है और ग्वाइफिनासिन होने के कारण से यह
एक्सपेक्टोरेंट है। तो जब भी हमारे अंदर म्यूकस रहता है रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में, तो यह म्यूकस को दूर करता है TUSQ-LS। दोस्तों TUSQ-LS सभी पेशेंट को ले सकते हैं जो ये, क्योंकि यह शुगर फ्री है। तो दोस्तों इसका डोज के बारे में जानते हैं। TUSQ-LS छोटे बच्चे में 2 साल से 6 साल तक 1.25 ml दिन में 3 बार, और 6 साल से 12 साल तक 2.5 ml दिन में 3 बार, और एडल्ट में 5 ml 3 बार। तो दोस्तों यह जान गए हम TUSQ-LS के बारे में, और चलिए देखते हैं TUSQ-X क्या वर्क करता है और हमें कौन से इंडिकेशन में लेना चाहिए। दोस्तों जब हमें लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है तो हमें TUSQ-X लेना चाहिए, जिसमें कि टर्बुटालिन सल्फेट रहता है 1.25 मिलीग्राम, एम्ब्रोक्सोल रहता है 15 मिलीग्राम, और गुआइफिनेंसिन रहता है 50 मिलीग्राम पर 5 ml। दोस्तों इसमें एम्ब्रोक्सोल होने के कारण से यह जो रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में म्यूकस रहता है उसको लिक्विफाइज करता है, और यह कॉन्सेंट्रेशन, लंग्स का कॉन्सेंट्रेशन भी बढ़ाता है, और यह एंटी इन्फ्लामेटरी इफेक्ट देता है। दोस्तों इसमें टर्बुटालिन होने के कारण से यह म्यूकस क्लियरेंस करता है, और गुआइफिनासिन जो विस्कोसिटी रिड्यूस करता है। दोस्तों इसके डोज के बारे में देखते हैं। जो छोटे बच्चों में 2 साल से 6 साल तक 2.5 ml दिन में 3 बार, 6 साल से 12 साल तक 5 ml दिन में 3 बार, और एडल्ट में 10 ml दिन में 3 बार। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू वीडियो एंड तक देखने के लिए।